हो रहा है इधर, अभी गाड़ी धुआ रहा है ना। अभी इसका बाद गाड़ी लेके निकलते हैं हम लोग, तब आप लोग को आगे की ओर अभी हम लोग जा रहे हैं, अभी आपको दिखाते हैं कहाँ पे जा रहे हैं। अभी तो दोपहर का कुछ वैसा हुआ नहीं। हम स्मार्ट नहीं दिख रहे हैं बताइए, तो ये बता रहा है मेरा दोस्त कि तुम बहुत काला दिख रहे हो, एलियन टाइप दिख रहे हो। क्या क्या बोलता है गाइस, देखिए नहीं लोग को अपना दोस्त साथ क्या कर रहे हैं अभी यहाँ पे आके। देखिए देखिए, अरे तेरी माँ की तो देखिए गाली दे रहा है दोस्त, ये पूरा नजारा। अरे माँ, अरे रोको ना तेरी माँ की चोट। अरे चक्कर मार रहा है माँ तो, अबे गिरेगा कितना, माँ का चक्कर मार रहा है, चक्कर मार रहा है। रुक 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 भी।